amazing audience. On behalf of the media department, I would like to welcome you all to the 12th Media Festival. Media Festival is a vibrant event that is arranged to enhance students' confidence by presenting their projects at the end of each semester. Today we have project displays in the corridor, and here we will be having different performances including theater, musical performance and documentaries that we will play afterwards. We have our worthy head of campus, Mr. Khusro Parvez Khan, here in the house. Our chief guest, Ma'am Leila Zubairi. And Madam Zubeda Birwani. And we also have our dearest head of department, Dr. Wajid Zulkarnain, with us. To formally start the session, I would like to call Muhammad Faisal for the tilawat of the Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق اللہ العظیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قسم ہے زمانے کی, بے شک انسان یقیناً خسارے میں ہے, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے اور ایک دوسرے کو وصیت کی, حق بات کی اور ایک دوسرے کو وصیت کی, صبر کی. شکریہ. جزاک اللہ. So without any further ado, we will start with the first performance, that is Aao Akhbar Padhe. But before that, I would like to call head of department for the welcome note. بات کٹ جاتی پھر ہیلو. اور اس کے بعد جو میرے سب سے جو ہے کہتے ہیں نا رائٹ بازو جو ہیں ماشاء اللہ زینب ڈار اور میم لیلا زبیری, میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. اور یہ سارے فنکشن کے جتنے انتظامات ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے بڑا مسئلہ بنتا ہے, اس کے لیے ہمیں ایک بہت مضبوط سہارے کی, بیک بول کی ضرورت ہوتی ہے, اور وہ ہیں ہمارے ہیڈ آف کیمپس خسرو پرویز خان. ویسے تو آج موسم بھی بہت اچھا ہے اور ہم سب کے موڈ بھی بہت اچھے ہیں, اور زینب نے بہت اچھی پرفارمنس تیار کی ہوئی ہے, اس لیے میں لمبی تقریر نہیں کروں گا, سوائے اس بات کے کہ ایک ہماری اسٹوڈنٹ اگر یہاں موجود ہو, زینب حسن, وہ کل جو ہے پورے 25,000 روپے جیت کے آئی ہے صرف ایک پینٹنگ کے اگینسٹ, اور وہ پینٹنگ اس نے آپ کیا تھا کہ اس کا تھیم تھا نو اسموکنگ کے حوالے سے, اینٹی ٹوبیکو کے حوالے سے, اور اس تھیم پہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ شی گاڈ فرسٹ پرائز, اور یہ چیز فرام سیکنڈ سیمسٹر, تو یہ آپ سب کے لیے ایک بہت خوشی کی بات ہے. ہاں تھری سوری تھرڈ میں اب ہر کوئی اس کو اون کر رہا ہے کہ ہماری کلاس کی, ٹھیک ہے, تو جی عبداللہ کہہ رہا میری کلاس کی ہے, عبداللہ کی تھی سر. اچھا جی, تو اب ہم جو اصل میلہ ہے وہ شروع کرتے ہیں اور مائک دیتے ہیں زینب ڈار کو. سعادت حسن منٹو, اس نام سے کون واقف نہیں, جو ہے جیسا ہے ویسا ہی لکھتے ہیں, ہم کوشش کریں گے کہ جیسا انہوں نے لکھا آپ کو ویسا ہی دکھائیں. آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں منٹو کا ڈرامہ آؤ اخبار پڑھیں. اخبار جی سنتے ہو, آؤ اخبار پڑھیں. کیا کہا؟ ارے کہہ رہی ہوں نا آؤ اخبار پڑھتے ہیں. پڑھو پڑھو ضرور پڑھو.
शुक्र है कि तुम्हें भी कुछ पढ़ने का शौक पैदा हुआ। क्या मतलब? आप क्या कहना चाहते हैं कि मैं बिल्कुल जाहिल हूँ? अलिफ का नाम भला नहीं जानती? आज दिन तक घास खाती रही हूँ मैं। अरे भाई, तुमसे ये किसने कहा? तुम तो सब जानती हो, इससे किसे इनकार है। मैं तो बस ये कहना चाहता था कि अखबार पढ़ने का शौक बड़ा अच्छा होता है। दुनिया भर की खबरें घर बैठे मालूम हो जाती हैं। अभी तुमने अखबार पढ़ने का जिक्र किया तो मुझे बड़ी खुशी हुई। जाने भी दो, खुशी हुई जरूर हुई होगी। तुम्हारी तरह सुबह सवेरे मैं भी अगर ये मुंह अखबार पढ़ना शुरू करूं तो देखूं जनाब की खुशी कहां रहती है। खुद दोस्त ने दूध उबालने और चाय का पानी बनाना पड़ जाए ना तो दोबारा ये अखबार घर में नजर ना आए। दिन ब दिन अंग्रेज ही बनते जा रहे हो। ये अंग्रेज बनते चले जाने की भी खूब कही तुमने। खाना खाने के बाद सिगरेट पी लो, तुम्हारे नजदीक वो अंग्रेज जो शेव कराने के बाद हल्का सा पाउडर चेहरे पर मल ले तो वो भी अंग्रेज, हैट लगाया तो अंग्रेज, जरा बातचीत में एक दो अल्फाज अंग्रेजी के बोली तो वो भी अंग्रेज, अब नाश्ते पर बैठा अखबार पढ़ने वाला भी अंग्रेज। अंग्रेज अंग्रेज ही सही, कौन सा कोई गाली है जो चिड़ जाऊं। वो तुम ही थी जो उस रोज मुझ पर बिगड़ गई थी जब मैंने तुम्हें मैम कहा था। मैम? मैम होगी तुम्हारी कोई होती सोती। अरे मैं क्यों मैम बनूं? ये मुई लाल मुंह वाली बंदरियां तुम्हें बहुत पसंद थी तो इन्हीं से शादी कर लेते। मुझसे शादी करने की क्या जरूरत थी? किसी ने तुम्हें मजबूर थोड़ी किया था। किसी ऐसी वैसी को पकड़कर घर में बसाया होता ना तो आज इन लड़ाइयों की नौबत ना आती। अरे लाजवंती, तुम अखबार पढ़ने वाली? मैं तो खुदा जाने क्या क्या करने वाली थी, पर इस घर में आते ही ऐसे जंजाल में फंसी हूं कि सब कुछ भूल चुकी हूं। बीते हुए लम्हों को याद करती हूं बेख्तियार आहें निकल जाती हैं। मैं समझी थी इस घर में मेरे सारे सपने पूरे होंगे, पर जो भाग में लिखा हो उसे कौन मिटाए। सबके साथ ऐसा ही होता है लाजवंती। शुरू शुरू में जिंदगी बड़ी हसीन मालूम होती है, लेकिन जब बाल बच्चे पैदा हो जाएं और जब दूसरे दुख दर्द शुरू हो जाएं तो एक थकावट सी महसूस होने लगती है। पर ये भी तो हमारे जीवन का एक रंग है, जिंदगी में सुख ही सुख हो तो क्या मजा। मीठा ज्यादा हो जाए मन को भाता नहीं, जुबान को कड़वा मालूम होने लगता है। मैं तो कहता हूँ ऐसी बातों पर तवज्जो ही नहीं देना चाहिए। चलो अखबार पढ़ते हैं। हाँ, अखबार ही पढ़ते हैं। तुम पढ़ो, मैं सुनता हूँ। नहीं नहीं, आप पढ़े, मैं सुनती रहूंगी। वैसे भी अगर मैंने ये अखबार पढ़ना शुरू किया तो ये सब्जी कौन बनाएगा? अच्छा भाई, पहले कोई दिलचस्प खबर ढूंढ लूं। ये तो सब बेकार हैं। जर्मनी और इटली की डिक्टेटरों की खबरें हैं। ये सारा कॉलम हिटलर की बकवास से भरा पड़ा है। और ये कॉलम, अब जरा ठहरो तो, ये मुआ हिटलर कौन है? बड़ा चर्चा हो रहा है उसका। परसों धोबी धुलाई लेकर आया, कहने लगा सरकार इसे बस आखिरी धुलाई समझिए क्योंकि थोड़ी ही देर में सभी घाटों पर हिटलर का कब्जा हो जाएगा। अब क्या ये हिटलर जात का धोबी है? धोबी? अरे नहीं नहीं, वो तो अच्छा भला इंसान है। यानी जर्मनी का डिक्टेटर। मालूम है डिक्टेटर किसे कहते हैं? डिक्टेटर एडिटर और अरे आप ही बताइए ना कौन होता है ये डिक्टेटर। किस तरह समझाऊं? मैं तुम्हें एक मिसाल देकर समझाता हूं। ये हमारा घर है, तुम हो, हमारा मुन्ना है, नौकरानी, मेरे वालदैन और मैं, ये सब लोग मुझे बड़ा मानते हैं क्योंकि इस घर का सारा इंतजाम मैं चलाता हूँ। पर मैं सबकी राय लेकर काम जरूर करता हूँ। अब अगर कल से मैं इस घर में सिर्फ अपना हुक्म चलाना शुरू कर दूँ और अपना कहा मनाना शुरू कर दूँ तो फिर मैं वो नहीं रहूँगा जो पहले, समझे? ठीक है, बस यूँ समझ लो मैं डिक्टेटर बन जाऊँगा। और जब मैं डिक्टेटर बन जाऊँगा तो मुझे इस बात का हक होगा कि आलूओं को टमाटर, टमाटरों को घड़ियां और घड़ियों को दबाते कहने लगूं। सुबह का नाश्ता रात के 12 बजे हो, डिनर सुबह को खाया जाए, लंच रात को हो और चाय में स्कंजबीन मिलाकर पी जाए,
सालन पहले खाया जाए और रोटी बाद में। अरे क्या पागल खानों में कुफल लगवा दोगे? अरे लाजवंती तुम तो हद ही कर देती हो। अब क्या इन तमाम लोगों ने इन डिक्टेटरों को पागल खाने में दाखिल कर दिए जिनका हाल हर रोज अखबार में छपता है? अरे बावली डिक्टेटर बहुत बड़ा आदमी होता है, बहुत बड़ा। वो दिन कहे तो दिन, रात कहे तो रात, अवाम को उसका सारा हुक्म मानना पड़ता है। मैंने तुम्हें घर की मिसाल इसलिए दी कि तुम समझ जाओ। सब समझ गई हूँ मैं। ये अखबार पढ़ पढ़ के तुम भी अब इस घर में हिटलर बनना चाहते हो। पर मुझसे सुन लो आज ये, तुम्हारी डिक्टेटरी इस घर में नहीं चल सकेगी। जिस दिन तुमने आलू को टमाटर कहा और टमाटर में खूब बढ़ना शुरू किए, मैं अपने मुन्ने को लेके यहाँ से चली जाऊंगी। मुझसे एक पागलपन नहीं देखा जाएगा। अरे लाजवंती तुमसे ये किसने कहा कि इस घर का डिक्टेटर मैं हूँ? इस जर्मनी के हिटलर तो सिर्फ तुम हो। मैं तो बस जी हजूर हूँ, आंख बंद किए सब हुक्म मानता रहता हूँ। सब हुक्म मानता रहता हूँ, तुमने कहा और मैंने मान लिया। शादी के दो दिन बाद जब मैंने तुमसे कहा था मैं तुमसे इल्तिजा करती हूँ ये सिगरेट पीना छोड़ दो, तो याद है तुमने मुझसे क्या कहा था? मेरी प्यारी लाज, तुम मुझे हुक्म दे सकती हो, फिर ये इल्तिजा कैसी? और इस वक्त तुम्हारे मुंह से जो धुएं के बादल निकल रहे क्या बताते हैं? हमारी शादी को 4 बरस गुजर चुके, इन 4 सालों में कितने सिगरेट पी चुके जरा हिसाब करके बताओ। अरे अरे सिगरेट की क्या बात करती हो लाज, पिया पिया ना पिया ना सही, तुम तो मामूली सी मामूली बात दिल पे ही ले बैठती हो। अच्छा तो सिगरेट पीना मामूली बात हुई? अगर सिगरेट पीना मामूली बात है तो कभी कभी विस्की और बियर भी पी लिया करो, और हाँ उन मुई एक्ट्रेसों के हाँ भी जाया करो, ब्रिज खेला करो, रेस खेला करो, बाहर ही बाहर दोस्तों के साथ गुलछने उड़ाया करो। क्या हो जाता है? कुछ भी नहीं, कुछ भी तो नहीं, बस बेचारी घर में पड़ी और गुलती रहे। इससे ज्यादा और हो भी क्या सकता है? रहने दो अब, मुझसे इन मामूली बातों की फहरिस्त ना बनवाओ, आओ अखबार पढ़ें। हाँ अब अखबार तो पढ़ना ही पड़ेगा। अगर नहीं जी चाहता तो छोड़ दो। नहीं नहीं जी क्यों नहीं चाहता, अभी पढ़ते हैं। मैं तो बस ये सोच रहा था कि तुम्हें मुझसे बिल्कुल प्यार ही नहीं। मैंने तुम्हारी खातिर हमसायों से लड़ाई मोल ली, अपने रिश्तेदारों को छोड़ा, आप गुलामी का तौक पहन लिया, मोटर बेच दी कि तुम्हारी चूड़ियां आ सके। मैं हर साल हिंदुस्तानी दवाखाना का भना हुआ हलवा खाया करता था, पर इस साल मैंने वो भी नहीं खाया कि तुम अपनी सहेलियों की दावत कर सको। मैंने तुम्हारी खातिर इतनी कुर्बानियां की, इतनी कुर्बानियां, पर तुम्हारा प्यार, वो प्यार जो मर्द के दिल की गजा होती है, मिला ही नहीं कभी। खुदा के लिए मुझे ये बता दो कि मैं तुम्हारा प्यार किस कीमत में खरीद सकता हूं? एक आने में। ये कौन बोला? ये किसने कहा? आज का ताजा अखबार, एक आने में। मैं तो हैरान हो गया था कि एक आने में तुम्हारा प्यार कैसे मिल सकता है। अब मिल सकता है, क्यों नहीं मिल सकता? लाओ एक आना। क्या करोगी? जल्दी लाओ ना एक आना, अखबार खरीदूंगी, जरा गर्मा गर्म खबरें तो पढ़े। अरे जल्दी लाओ ना एक आना, कहीं वो चला ना जाए। अरे वो छोकरे जरा ठहरियो। एक आने में मगर क्या, आज का ताजा अखबार गर्मा गर्म खबरों से भरा हुआ। मेरी लाजवंती कोई कम गर्म मिजाज है, मगर आज की ताजा लाज बनती कितने कम गुस्से में मारो। ले आई हूँ, थोड़ा धड़ बिक रहा था, मालूम होता है बड़े हंगामे की बातें लिखी। लो पढ़ो और मुझे भी पढ़कर सुना। लाओ देखते हैं क्या लिखा है। अरे अरे अब देखना क्या शुरू करोगे, पढ़ते चले जाओ ना, सारा अखबार खबरों से ही तो भरा है। तौबा, इतना भी गुमान नहीं होना चाहिए किसी को अपनी लियाकत पर। मेरी ऐनक की कमानी ठीक नहीं है, वरना मैं खुद ही पढ़ लेती। और ऐनक कमानी से याद आया, ऐनक की कमानी सब ठीक करवा कर दोगे? खुदा झूठ ना बुलवाए तो 1000 दफा तुम्हें बोल चुकी हूँ कि ले जाओ इसे मुरम्मत के लिए, ले जाओ इसे मुरम्मत के लिए, और तुम इसे 1000 दफा यही छोड़ गए। आप ही आप मजे ले लेकर क्या पढ़ रहे हो? मुझे बोलते जाना कुछ किस पर ही जाएगा तुम्हारा। क्या कहा? जैसे मैंने कुछ कहा ही नहीं,
तुम्हारा सारा ध्यान तो इस अखबार में है, मुझे क्या खास सुनाओगे? ये अखबार मैंने तुम्हारे लिए नहीं खरीदा, पढ़ो और मुझे भी पढ़कर सुनाओ। पहले तुम्हारे मतलब की कोई खबर तो ढूंढ लो। नहीं नहीं, ढूंढने ऊंढने की जरूरत नहीं है, बच्चे चले जाओ, सारा अखबार खबरों से ही तो भरा है। मैं तुम्हारी सब चलाकियां जानती हूँ, ढूंढते ढूंढते सारा अखबार पढ़ लोगे और आखिर पर ये चिचोड़ा हुआ कागज का टुकड़ा मेरे सर पे मार के क्लब चले जाओगे। लो सुनो, मियाँ ने बीवी की नाक काट। क्या? बीच में मत बोलो, सुनती चली जाओ। कसूर 11 जून, हमारा नामा निगार लिखता है कि दिन दिहाड़े एक शख्स मुसम्मी गंडा सिंह ने अपनी बीवी की नाक को नुसरे से काट दी। इस जालमाना फेल की वजह यह बयान की जाती है कि उसकी बीवी अनंत कौर बड़ी झगड़ालू किस्म की औरत थी। वो हर वक्त गंडा सिंह से लड़ती झगड़ती रहती थी, जिसे वो आजिज आ गया था। उसने रोज रोज के झगड़े से तंग आकर उसकी नाक उसरे से ही काट दी। झूठ, बिल्कुल झूठ। अखबार तुम्हारे सामने है, ये रही सुर्खी, तुम एनक के बगैर भी तो पढ़ सकती हो। मियाँ ने बीवी की नाक काट दी, और यहाँ से खबर शुरू होती है, कसूर 11 जून। कोई और खबर पढ़ो ना, कोई और खबर। क्यों, ये पसंद नहीं आई? नहीं नहीं, ये बात नहीं है, ये तो पढ़ चुके हो ना, अब क्या बार बार यही पढ़कर सुनाते रहोगे? और वैसे भी जंगली आदमियों को लड़ने कूदने की सुबह और काम ही क्या है? पर तुम मेरी तरफ ऐसी गहरी नजरों से क्यों देख रहे हो? कुछ नहीं, मैं तो बस ये सोच रहा हूँ कि बेचारे गंडा सिंह ने की मजबूरी के आलम में अपनी बीवी की नाक काट दी। प्यारी बीवी और उसका प्यारा कसम, बाहर में शायद दोनों, पर तुम मेरी नाक की तरफ ऐसे क्यों देख रहे हो? बस ये देख रहा हूँ कि कितनी प्यारी नाक है और इस पे नन्हा सा दिल कितना भला मालूम होता है। मगर लाचुंती, तुम क्यों घबराती हो? ना तो मैं गंडा सिंह, ना तुम आनंद कौर। नारायण? अरे हाँ भाई, नारायण ही है। आदाब नारायण भाई, आइए बैठिए। हाँ भाई, छोड़ कुछ नहीं भाई, तेरी भाभी को गाली कर। अरे भाभी जान, आप सुनता भी नहीं है, रोज रोज इसके मुंह से अपनी तारीफ सुन सुन कर। तारीफ तारीफ कहे की, वो तो ये ऐसे ही। सुनिए, मैं सब जानता हूँ, ये औरतों की कमजोरी होती है, वो अपनी तारीफ से बहुत खुश होती है। मर्दों में भी बेशुमार कमजोरी है। आज इतने बाहर कहाँ से आ गए? बस दो महीने खरीदे थे और एक तेरी भाभी लगी। क्या लिखे थे? आज की दुनिया में क्या हो रहा? अरे आप ही पढ़कर सुनाइए ना। फुटपटांग खबरें सुनाई जा रही है। अरे ये खबर पढ़ी तुमने? डिसआर्ममेंट के मुतल्लिक एक बहुत भारी कॉन्फ्रेंस हो रही है। डिसआर्ममेंट क्या हुआ नारायण भाई? अरे भाभी जान, किशोर समझाएगा आपको। हाँ भाई किशोर, बताओ इन्हें डिसआर्ममेंट कॉन्फ्रेंस क्या होती है। अरे आप क्यों नहीं बताते? अरे किशोर अच्छी तरह समझा सकेगा, इसलिए कि वो कई बार आपके मुकाबले में हथियार फेंक चुका है। क्या कहा? अरे भाई नारायण ने कुछ भी नहीं पूछा, वो तो बस हथियारों की बात कर रहा है। हाँ भाई क्या पूछ रहे? अरे ये पूछ रही है कि डिसआर्ममेंट कॉन्फ्रेंस क्या होती है। डिसआर्ममेंट के मायनी है बंदूकों, तोपों और हर उस चीज को जो जंग में हथियार के तौर पर काम आ सके अनहदा कर देना। ये कॉन्फ्रेंस जिसका जिक्र तुमने अभी भी अखबार में पढ़ा है, ये जंगो जदल कम करने के लिए मुनाफी है। इस पे ये फैसला किया जाएगा कि हर मुल्क को अपने पास कितने कितने हथियार रखने की इजाजत मिलेगी। इससे फिर अमन भी कायम हो जाएगा और एक दूसरे से खतरा भी ना रहेगा। पर वो कैसे? फर्ज कर लिया कि हम यानी मैं, भाभी और तुम तीन मुल्क हैं, अलग अलग हैं पर सरहदें आपस में मिलती हैं। अब भाभी जान के पास लोहे का एक क्रोशिया है और तुम्हें डर है कि किसी रोज बुनने का बिब बुनते बुनते अगर ये क्रोशिया इन्होंने तुम्हारे पेट पे भोंक दिया, इसका क्या फैसला होगा? तहदीदे असलहा यानी हथियारों कॉन्फ्रेंस करेंगे, इस पर सोच विचार किया जाए। फैसला मेरे ख्याल से यही होगा कि मुझे बाजार से छड़ी खरीद लेने की इजाजत मिल जाएगी, जिसे मैं रोक के तौर पर इस्तेमाल कर सकूं।
और इसमें आप लोगों को भी कोई इतराज ना होगा? इतराज कैसे नहीं होगा? तुम छड़ी खरीद लो और मेरे पास वो निकोड़ा क्रोशियर है। तुम जब चाहो मुझे उस छड़ी से ढूंढ डालो और मैं अकेले क्रोशियर की तुम्हारा मुंह देखती रहूं। ना बाबा ना, ये नहीं हो सकता। जिस दिन तुम वो छड़ी खरीदोगे, मैं भी अपनी हिफाजत के लिए वो चाकू जिससे गालियां काटी जाती है उठा के अपने पास रखूंगी, तब के मुझे किसी से कोई खतरा ना है। क्या गलत कह रही हूँ मैं? अरे नहीं नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रही है, मगर मुझे एक खतरा पैदा हो जाएगा कि अगर मेरे होते हुए आप दोनों का झगड़ा शुरू हो गया, क्रोशिया छड़ी और तरकारी काटने वाले चाकू का इस्तेमाल शुरू हो गया, तो मैं अपनी जान कैसे बचाऊंगा। सो मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा कि आपस में बैठकर समझौता कर लिए जाए। चुनाचे मैं भी कोई मामूली सी चीज मिसाल के तौर पर किशोर, याद है वो शिकारी चाकू जो मैंने नीरज से मंगवाया था, जेब में रख लिया करूंगा। इससे ये होगा कि हमें एक दूसरे से किसी भी किस्म का खतरा नहीं होगा। शिकारी चाकू? अरे बाप रे, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। क्या पता कि हंसी हंसी में तुम्हारा ही शिकारी चाकू मेरा ही शिकार कर दे। मुझे भी अपनी हिफाजत के लिए एक पिस्तौल खरीदनी पड़ेगी। हाँ, मेरे महीने की पूरी तनख्वाह उस पर चली जाए। भैया ये पिस्तौल दंगे ना करे, पर तुम्हें अपना शिकारी चाकू निकालते वक्त डर तो लगेगा। पिस्तौल? यानी तुम जब चाहो मुझे गोली का निशाना बना दो और मैं तुम्हारा मुंह देखती रहूं? बाबा ना, ये नहीं हो सकता। जिस दिन तुम पिस्तौल खरीदोगे, मैं भी अपनी हिफाजत के लिए एक अदद राइफल खरीद लूंगी। तो जाहिर है मुझे भी एक मशीन गन खरीदनी ही पड़ेगी। मैं वो जहरीली गैस मंगवा लूंगी जो हाल ही में दुश्मनों को मारने के लिए बनाई गई है। अरे बस भाई, इधर मैं दो बम ले आऊंगा तो इस घर में बिल्कुल अमन कायम हो जाएगा। सुख और चैन इस घर की भलाई रहेगी, लड़ाई का बिल्कुल अंदेशा ना रहेगा, ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। सब ठीक हो जाएगा। सब ठीक हो जाएगा? हाँ सब ठीक हो जाएगा। Yeah.
Yeah.
सबसे पहले आज जो हमारे परफॉर्मेंस है उसमें प्ले के आओ अखबार पढ़ेंगे किरदार को आप सबके सामने इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा, जिसमें हमारी जो लीड कैरेक्टर है आओ अखबार के सैयद हसन जो कि किशोर का किरदार है। बात म्यूजिक की बारी है जिसमें हमारे वोकलिस्ट नंबर वन सैयद अदील जाफरी नंबर थ्री सैयदा कायनात और उसके बाद स्टेज मैनेजमेंट के किरदार सामने थे सैयद मूसा और आखिर में उस किरदार को मैं आप लोगों के सामने लाना चाहूंगा जिसके बगैर जिनके अंतक मेहनत की वजह से जिनके डांट की वजह से जिनके प्यार की वजह से ये सब तो एक दिन वहाँ से वो जो आए वो सिंधी थे तो वो बहुत बड़े साधु थे वहाँ बैठे हुए थे तो उन्होंने देखा कि एक लड़का है उसके लंबे बाल है उन्होंने शलवार कमीज पहनी हुई है सत्संग वो सुन रहे हैं और सारी वहाँ पर जो सूफियों की जो रवायतें चल रही थी उनमें सारा हिस्सा भी ले खामोश एक दीवार के साथ टेक लगा के बैठे हुए है तो वो साधु जो सिंध से गए फिर जब हिंदुस्तान से दोबारा यहाँ आए
तो उन्होंने पूछा कि हेलो ये लड़का कौन है और ये सुबह से लेकर ये शाम हो गई ये खामोशी से बैठे हुए हैं और उस वक़्त प्रसाद बटा तो वो झुक के गए उन्होंने जाके वो प्रसाद लिया। तो जो वहाँ के दूसरे साधु बैठे हुए थे उन्होंने कहा आप नहीं जानते, मैं कहा नहीं मैं नहीं जानता। उन्होंने कहा ये सर शाहनवाज भुट्टो का बेटा जुल्फी है, वो जुल्फकार अली भुट्टो जिसका इंस्टीट्यूशन जिसके नाम का ये इंस्टीट्यूशन है। मैं बच्चों ये बात कहना चाहूँगी कि जो सूफी होकर इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बना और जान दे दी चुके ने तो सूफी का हर कुछ मतलब नहीं है कि दुनिया तक सूफी का मकसद है और सूफी का मतलब है कि इस दुनिया के साथ चले और इंसानियत का जो सबक है जो सूफी लेकर चले हैं। आपको ये सुनकर बड़ी खुशी होगी कि जो सूफियों का इलम है जिसको हम सूफीज़म और तसव्वुफ़ बोलते हैं उसकी बुनियाद ये हमारे तरफ और दुनिया जो की जो पहली तस्नीम तसव्वुफ़ पे लिखी गई वो दरियाए सिंध के किनारे शिवस्तान में लिखी गई जो आज का सेवन है। तो हम बानी हैं इस इलम के इस नज़रिए के। तो आप सब खुश नसीबें सूफी गले में मालाएं पहनकर सुल्फी पीकर और किसी कोने में दरगाहों पे बैठने वाले सूफी नहीं होते, सूफी इलम देने वाला होता है। सूफी आपका बॉक्स ख़त्म करेगा, आपकी दीवारें गिराएगा, सूफी नफरत का इलम नहीं देता। हमने उन सूफियों को पढ़ना छोड़ दिया, आज हम बट गए, हम जबानों में बटे, हमने अपने इर्द गिर्द जो है वो लकीरें खींच ली। तो इस इलम को अपने साथ रखें, ये हमारा इलम है, ये वेदों में लिखा हुआ, इसकी पहली तस्नीब जो वेदों में लिखी गई। मैं बहुत खुश हूँ और मैंने 5 साल पहले एक सफ़र शुरू किया बड़ी कड़ी मुसाफत के बाद आराधनी जैसा नावल लिखा कि मैं समझा सकूँ। मैं जो मेरी तहरीक है कि दुनिया में मिस इंटरप्रेट किया गया है सूफीज़म जैसे इलम को, उसको बताया जाए कि ये इंसानियत का इलम है, इसको मज़हब की ऐनक लगा के खुदा के वास्ते ना देखे। सूफी सूफी होता है न मुस्लिम सूफी होता है न यहूदी सूफी सूफी होता है। इसीलिए इस बात को आप अपने इस आंचल के साथ अपने जहन के अंदर ये बात गिरा लगा के बांध ले, सूफी सिर्फ सूफी, उसका कोई मज़हब नहीं हो सकता। तो बहरहाल मुझे बहुत खुशी है कि ज़ैनब ने आज मुझे मौका दिया मैं आप लोगों से मुखातिब। थैंक यू, थैंक यू ज़ुबैर, बहुत शुक्रिया। वाजिद, नाउ आई वुड लाइक टू कॉल मैम लैला ज़ुबैरी हियर हु नीड्स नो इंट्रोडक्शन। शी इज़ अ वेटरन एक्ट्रेस एंड अ लेजेंडरी आर्टिस्ट। टू शेयर फ्यू वर्ड्स विद द ऑडियंस प्लीज मैम। अस्सलाम वालेकुम। आज बड़ी रौनक है माशाल्लाह, देख के बड़ी खुशी हो रही है, इतना हमारा स्टूडियो भरा हुआ है, अच्छा लग रहा है। मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है कि मैं भी ज़ाबिस्ट का हिस्सा हूँ और मुझे भी मौका मिला है कि मैं यहाँ के बच्चों को कुछ जो कुछ मैंने सीखा है वो उनको थोड़ा बहुत भी सिखा सकूँ, तो मेरे लिए ये बहुत ज़्यादा ऑनर की बात होगी। और बड़ा अच्छा लगता है, बच्चे बड़ी खुशी से मेरी क्लास अटेंड करते हैं और फिर जो अटेंड करके चले जाते हैं वो भी वापस आते हैं और मुझे बड़े प्यार से मिलते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा महसूस होता है। सबसे पहले मैं मैम ज़ैनब को बहुत मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि और उनके जो स्टूडेंट्स थे वो मेरे भी स्टूडेंट्स रह चुके हैं, उनको देख के मुझे इतनी खुशी हुई, इतना अच्छा परफॉर्म किया है कि आई वॉज स्पेल बाउंड, मतलब मेरे पास अल्फाज नहीं हैं। और ख़ास तौर से जो सूफियाना कलाम पेश किया बहुत खूबसूरत है। मैंने भी बहुत इन्जॉय किया और आप लोग को भी देखा मैंने इन्जॉय करते हुए, तो मैं भी कोशिश कर रही हूँ थोड़ी बहुत अपने बच्चों को थोड़ा ड्रामा सिखाने की। और हमने मिड टर्म में लाइव थिएटर किया था, उतनी मेहनत तो मैंने नहीं की थिएटर पे जितनी मैम ज़ैनब ने की है, मगर फिर भी थोड़ी बहुत है जो कि मेरे बच्चे दिखाना चाहेंगे आपको जो उन्होंने मिड टर्म में। मैंने उनको ये कहा था कि जो
ہو چکے ہیں ڈرامے یا موویز وغیرہ, اس میں سے دیکھ کے اس کے سینز اٹھائیں اور اس کو دوبارہ سے ریپروڈیوس کریں. تو میرے کلاس نے اسی کو ریپروڈیوس کیا تھا, تو آئی ہوپ کہ وہ ابھی آپ کے سامنے پرفارم کریں اور آپ لوگوں کو ان کی پرفارمنس بھی اچھی لگے. کدھر ہے جی میرا گروپ آ جائے. لوگوں نے لورڈ ویڈنگ ایک فلم تھی, ایک فلم تھی لورڈ ویڈنگ, اس کو انہوں نے ریپروڈیوس کیا, اس میں سے تھوڑے سے کچھ سینز لے کے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگ انجوائے کریں گے. آ جائیں آپ لوگ. ڈاکٹر واجد کا میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں آج یہاں پر کھڑی ہوں. آپ کا بہت شکریہ, اور پرویز صاحب کا بھی بہت شکریہ. تو آئیے دیکھتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا اسکٹ. تو آپ بھی تو میری فیملی ہو. او پتر, فیملی عورت نال ہونی ہے, چھڑیا نو تے کوئی کرایہ تے مکان نہیں دینا, رشتہ کون دے گا؟ او پتر, گھر والوں نے نال گھر والوں اچھی لگنی ہے. گھر والوں نے تو نہیں جانا میرے ساتھ. او کیوں نہیں جانا, ماں ہے تیری. وہ امی جی کو میں نے منع کر دیا تھا, میں نے شادی نہیں کرنی. واہ جی, او مجھے لگتا ہے تیرے تلاما ہی نہیں ٹھیک, بات بات پہ پکا جاتا ہے. مجھے لگتا ہے تیری شادی بو کٹ ہو جائے. وہ جذبات میں آ کے منہ سے نکل گیا, بات کہہ دی, تب لگتا تھا شادی نہیں ہوگی, اب لگتا ہو جائے گی. اب تو پکا لگتا ہے. تو ٹھیک ہے, لے جا نال مانو, کر لے گل. وہ آ گیا میرا پتر. ماں سچے تھکا تھکا کیوں لگا؟ چل اچھے ہو کے بیٹھ, میں تیرے بالوں میں تیل لگاتی ہوں, ساری تھکان دور ہو جائے گی. چل آ جا پتر, اتنے ہو کے بیٹھ. امی جی, وہ ایک گل کرنی سی. پتا ہے میں نے, کی پتا؟ بیاہ کرنے نا تو نے. ماں تو سچ مچ خدا کا روپ ہوتی ہے, بات بھی جان لیتی ہے. پتر, ماں کا دل تو موم کی طرح ہوتا ہے, بچوں کے آنسو سے پگھل جاتا ہے. اور پتر, وہ کون سی ماں ہے جو اپنے بچوں کے دکھ دینا چاہتی ہے؟ دیکھو اب ہمارے گھر میں بہت خوشیاں آنے والی ہیں, تیری بہن کا رشتہ ہے. اے دیکھ نا, لڑکا تو بڑا چنگا ہے. ہے نا, کردا کی سرکاری ملازم ہے. پھر تو جہیز بھی بہت مانگے گا. نا, کوئی جہیز نہیں مانگ رہا. یہ تو بہت اچھی بات ہے. ہے نا, اور اس سے زیادہ اچھی بات پتہ کیا ہے, اس کی ایک بہن بھی ہے. اے دیکھ. ہاں تو تو کیا, وٹا سٹا, نہ ہمیں جہیز دینا پڑے گا نہ انہیں. امی جی بیٹا ہوں میں تیرا, کوئی سامان کی پیٹی نہیں جب بیبی باجی کے جہیز میں دے دے. کر لیا سی نا جہیز جمع, کی مسئلہ ہے اس کڑی نو؟ بڑی بڑی اکھاں نے سیدھی لمبی نک کے بلا وجہ دی اڑی پا رہی ہیں, تو کیوں نہیں کرے گا شادی ہے, کیوں نہیں کرے گا؟ بیٹا, تو نے خود کہا تھا کہ تجھے بیاہ کرنا ہے, اب اتنا اچھا رشتہ ہے تو منع کیوں کر رہے ہیں؟ جی وہ دیکھو, مجھے بڑا ارمان ہے کہ تم دونوں کی شادی ہو جائے. اب دیکھو اللہ نے کتنا اچھا سبب بنایا ہے, ایک لڑکی گھر سے جائے گی تو دوسری گھر آئے گی, ایک ہی تمبو میں دونوں شادیاں. امی جی وہ کیا, وہ نا میں نے لو میرج کرنی ہے. کیا کرنی ہے؟ لو میرج. میری بچپن کی محبت ہے وہ. امی جی گلا تو ویکھو, اس پہ کر دتی ہیں اسی, سمجھدے سے کم کر جاندا ہے, یہ عشق مشوقی تے چکراں چ ہے. تیرا باپ آج زندہ ہوتا نا راجی, مار مار کے سارا عشق کا بھوت نکال دیتا تجھ سے. امی جی, اس محمد آنے سے پوچھو تو صحیح, کس سے کرنی ہے لو میرج؟ ہاں بول. میرو سے. کون میرو؟ او نبیل چاچا دے گھر وچ کرایہ دار نہیں, او میرو. کٹ منو سے تے کہ تو انہوں چوکے لے کے اونے تھے کان کھول
शादी तो अम्मी मेरी मीरू से ही होगी, हुन जो करना है कर लो तुसी। ओ मार दी मुझे, मार दे, गला दबा दे मेरा, मेरी मैयत पे कर ले तू शादी। अम्मी जी तुसी क्यों मारो, तुसी क्यों मारो, सारी गलती तो मेरी है ना, मैं ही जाके मर जाऊंगी। बीबी बीबी क्या कर रही है, मैं मर जा रहा है, मेरी छोड़ो मैं दूं नहीं, पापा कह रहे तुम्हें कुछ जा ही नहीं रहे। बेबी बाजी छोड़ दे, लग जाएगी किसी को बेबी बाजी छोड़ दे। मीरू अरे ला मुझे मत दे, I really enjoyed the performance and I hope you did too. And for the end note, I would like to call our worthy head of campus, Mr. Khusro Parvez Khan, to share a few words. Please, sir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mohtarma Zubaida Sahiba, Mohtarma Laila Zubairi Sahiba, and Wajidul Karnain, Ms. Zainab Dar. Students, you know, over a period of time, jo techniques aur wo sari istemal karke, performance is now above. I mean, I've seen the international performances and all that. Dekhte rehte, lekin it was at par with those performances. MashaAllah, bahut acha. Sufi music theme thi, and thank you very much. And aapka bhi. And you brought that Sufis are not secluded from the society. They are anybody knows what is Sufi? It is basically a pipe, जो कि मट्टी का बना हुआ होता है, तो जो कि वो उसको distinguish करते हैं कि जी अच्छा जी वो इस तरह, it's not so. चार चीजें हैं दुनिया के अंदर, बस एक अच्छी महफिल है. मैंने चार चीज़ें इसलिए कि यू यंगस्टर्स, कल को आपने ये सारी बाग दौड़ संभालनी है. वट आर दोज फोर फंडामेंटल्स? मुआशरा ऐसा हो जो कि आज़ाद हो, गुलाम ना हो, फर्स्ट फंडामेंटल. एंड सूफीज थ्रू थ्रू देयर वर्ड्स एंड देयर एक्शंस एक आज़ाद मुआशरे की तरफ जो है वो लेकर जाते हैं. What did Hazrat Musa said to Firaun जब उनके पास गए, मेरी कौम को आज़ाद कर दो. He did not demand anything कि अल्लाह को मानो, ये करो वो करो. He said मेरी कौम को आज़ाद कर दो. तो that is the value of freedom. हम बड़े खुशकिस्मत लोग हैं कि ये freedom हमारे पास मौजूद है. इससे हमने कितना फ़ायदा उठाना है और कैसे लेकर चलना है, तो दैट इज़ द फर्स्ट थिंग. सेकेंड, जिस पे आप लोगों का हिस्सा होना, अब आगे इंशाल्लाह चलते हैं. आपका जो सिस्टम है जुडिशियल, वो जुल्म पर है या इंसाफ पर? इसको इंसाफ में बदलना है. दैट इज़ द सेकेंड थिंग जो कि बेसिक वैल्यूज़ हैं कि सोसाइटी स्ट्रगल करती है, सूफिया का भी वो, कि जुल्म के लिए उसके सामने खड़े हो जाना. और उस पर तीन चीज़ें, ईमान कमज़ोर हो,
تو دل کے اندر برا کہہ دینا، زیادہ مضبوط ہو حق کی بات کہہ دینا. آئی ایم سو ہیپی دیٹ سمبڈی ہیز سیڈ ظلم ہیئر، مطلب آپ نے کہا. آئی ایم سو ہیپی اباؤٹ دی کریج کہ یہ کہنے کا حوصلہ ہے کہ یہ نظام ایسا ہے، اور اگر اور زیادہ ہمت ہو تو ہاتھ پکڑ لوں. تو دس از دی سیکنڈ تھنگ. تھرڈ تھنگ، آپ کا جو سسٹم ہے گورننس کا، وہ آپ کو امن دے رہا یا بدامنی؟ تو اس کو امن میں بدلنا ہے ان شاء اللہ. دیٹ از دی تھرڈ ویلیو، کہ آپ کا جو بھی سسٹم ہے گورننس کا، اس کو امن میں بدلنا. یو نو وائی یو آر پرفارمنگ ہیئر؟ ایک امن کا ماحول ہے اس ادارے کے اندر، ایک پیار کا، ایک دوسرے کے ساتھ اخلاق کا، برتاؤ کا. تو اس کی وجہ سے یو آر پرفارمنگ. اکنامک فریڈم ہے. اینڈ دی فورتھ تھنگ، آپ کا اکنامک سسٹم آپ کو معاشی بدحالی دے رہا ہے یا خوشحالی دے رہا ہے؟ اس کو بدلنا ہے ان شاء اللہ. اینڈ ویل برنگ بیک دی آئی ہیو سین سکسٹیز ایز اے لٹل بوائے. آئی ہیو سین سکسٹیز، ابھی اسلام آباد نہیں بنا تھا. لوگ بہت امیر نہیں تھے، خوش تھے اور خوشحال تھے. بلیو می، یہ جو دریائے سوات کے کنارے ہم نے لاکھوں لوگوں کو ایوری ایئر اس پر بغیر کسی چیز کے، بغیر خوف کے، وہاں پر جو ہے وہ کیمپنگ کرتے تھے. اپریل میں آ جاتے تھے، سپٹمبر کے آخر میں جاتے تھے، کوئی خوف نہیں ہوتا تھا. تو یہ دیٹ از دی کائنڈ آف معاشرہ جو ہم تشکیل دیں. اور اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اخلاق اینڈ کردار. آئی ایم سو ہیپی میم، آپ نے واجد، آپ نے، آپ کی پوری ٹیم نے، یہ آج کا میسج بڑا لاؤڈ ہے. یہ جو ایک دوسرے کے ساتھ پیار، محبت، اخلاق اور کردار کی پختگی، اور وہ آپ نے وہ صوفی میسج میں، اگر آپ اس کی ذرا انڈر لائن، انڈر ٹون دیکھیں تو میسج ہی ہے. آئی ایم سو ہیپی، آئی ایم پراؤڈ آف مائی اسٹوڈینٹس اینڈ فیکلٹی اینڈ ایچ ون آف یو. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سر. سر، وی ووڈ لائک یو ٹو بی ہیئر سو دیٹ یو کین پریزنٹ دی شیلڈ ٹو اور گیسٹ میڈم زبیدہ بیروانی. پلیز کم آن اسٹیج. I would also like to call our dearest head of department to be on stage, and Madam Laila Zubairi. Bhai congratulate kar dein Wajid sahab ko. And Madam, aaj aap bhi tashreef lai hain. Wajid sahab, mashallah. And also Madam Zainab Dar. He has become the associate professor here. To mashallah promote ho gaye to apna. کین گو بیک ٹو دیئر اسٹالس، اور جو بھی آپ لوگوں نے ڈسپلیز لگائے ہیں پلیز وہاں پر چلے جائیں، اور جو بھی ہمارے گیسٹ ہیں ان کو میں کہوں گی دا ٹی از ریڈی اینڈ پلیز پروسیڈ فار دا ٹی. تھینک یو.